हाय दोस्तों, आज आपको बताने वाला डेड लैपटॉप को कैसे डायग्नोस किया जाता है। ये एडाप्टर लगा के पावर ऑन करके देख लिए, उसके बाद लैपटॉप नहीं चालू हो रहा है, टोटली ड्रेन है। उसको 30 सेकंड तक पावर ड्रेन करना है। पावर बटन को 30 सेकंड तक दबा के रखे रहना है, ताकि उसमें जो भी कोई पावर होगा सब रिलीज़ हो जाएगा। और वहाँ पर पावर ड्रेन करके नहीं ऑन हुआ। अब हमें बायोस रिकवरी करके देखना है। विंडोज़ बी प्लस पावर बटन दबा के छोड़ देना है, बायोस रिकवरी कर लेना है, कुछ सेकंड तक दबा के रखना है। और उससे भी नहीं हुआ है, कोई एलईडी इंडिकेटर भी नहीं आ रही है। अभी हम इसे ऑन करके एक बार चेक कर लेते हैं कि अंदर क्या इशू हो रहा है। और यहाँ पर ऑन किया जा रहा है। बैटरी के साथ तो हमने चेक कर लिए थे, जो नहीं चालू, अभी इसलिए बैटरी निकाल के एक बार चेक कर लेना है विदाउट बैटरी क्या चालू हो रहा है, क्योंकि कभी कभी बैटरी की वजह से भी इशू हो जाता है, लैपटॉप नहीं ऑन हो पाता है। एडाप्टर लगा लिया यहाँ पर, और अभी यहाँ पे ऑन करके देख लेते हैं। कोई फैन मूवमेंट नहीं हो रहा है, कोई एलईडी इंडिकेटर कुछ नहीं हो रहा है। देखिए अपने लैपटॉप नहीं चालू हो रहा है। अभी हम इसे मिनिमम हार्डवेयर पे चेक करेंगे। मिनिमम मीन्स जैसे जो भी कनेक्टर लगा हुआ है सब निकाल लेना, जैसे हार्ड डिस्क निकालिए, कीबोर्ड का वायर निकालिए, टच पैड, टच की केबल और ये वाईफाई कार्ड, इसे भी हमें निकाल लेना है। और ये साउंड का है, ये भी निकाल लेता हूँ। और ये डिस्प्ले केबल, सिर्फ जो पावर बटन केबल है और जो डीसी कनेक्टर का केबल है, और देख लीजिए डीसी कनेक्टर का केबल में रखा हुआ, वो नहीं निकाला हूँ, ये वाइट वाला जो है नीचे, ठीक है। बाकी के सब निकाल लिया। इसे कहते हैं मिनिमम हार्डवेयर चेक। अब एक बार ऑन करके देख लेते हैं। इससे भी कुछ नहीं हो रहा है, मिनिमम हार्डवेयर भी नहीं चालू हो रहा है। अभी विदाउट रैम देख लेते हैं। अगर विदाउट रैम चालू होगा कुछ है तो बीप आएगा, कोई बीप सॉन्ग नहीं आ रहा है। दोस्तों चैनल पे नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह के और वीडियो, लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। और यहाँ पर मैं अभी मदरबोर्ड ओपन कर रहा हूँ। वीडियो को स्किप मत कीजिए, वीडियो को जरूर पूरा देखिए। वीडियो को पूरा देखेंगे तो ही आपको समझ में आएगा इसमें क्या किया गया है। और यहाँ पे जो है फैन की जो सब निकाल लेना है, ठीक है। टोटल इसको निकाल लेते हैं यहाँ पर, और मदरबोर्ड को रिमूव कर लेते हैं। और डीसी कनेक्टर अभी निकाल रहा हूँ। और ये मदरबोर्ड पूरा रिमूव हो गया है, ठीक है। मेरे पास एक और नया मदरबोर्ड है, तो मैं वो रिप्लेस करने वाला हूँ। आप देख सकते हैं कि नया मदरबोर्ड कैसा रिप्लेस किया जाता है, उसके बारे में भी आपको इस जानकारी मिल जाएगी इस वीडियो में। ट्रबल शूट के बारे में बता दिया गया है। अब न्यू मदरबोर्ड कैसे रिप्लेस किया जाए। ये पावर बटन का केबल, ये केबल को लगाएंगे तो ही पावर बटन से यूनिट ऑन हो सकता है। अब ये जो कनेक्टर मैंने निकाल लिया था पहले, वो कनेक्टर एक बार फिर से लगा ले रहा हूँ। और ये थर्मल पेस्ट है, प्रोसेसर के ऊपर लगाना है ताकि हीट ऑब्जर्व हो सके। इसे भी एक लिमिट में लगाना है, ज़्यादा भी नहीं लगाना है।
थर्मल पेस्ट लगाने है, उसको थोड़ा सा स्प्रेड कर लेना है। थोड़ा कम है, थोड़ा और लगा देता हूँ। और यहाँ पर थर्मल पेस्ट लग गया है, हीट सिंक लगा लेते हैं। हीट सिंक का जो इसको एक ही साइड का, एक ही साइड का ऐसा लगाना है, एक ही साइड से दोनों नहीं लगाना है, नहीं तो टूट जाएगा। वन साइड फिर वन साइड फिर वन साइड, 1 2 3 4 ऐसे रिंग में लगाना। उस पर नंबर भी है रिंग, उस पर आप देख सकते हैं। डीसी कनेक्टर लगा लेता हूँ। डीसी कनेक्टर का जो केबल है, ये डीसी कनेक्टर का केबल है, रैम इंस्टॉल कर रहा हूँ। और एडाप्टर लगा के देख लेते हैं कि पावर आ रहा है कि नहीं, क्योंकि वो वाले मदरबोर्ड में तो पावर नहीं आ रहा था। और आप देख सकते हैं यहाँ पे एलईडी लाइट आ गई है, मतलब ये मदरबोर्ड ओके। अभी यूनिट अपना चालू हो सकता है। और यहाँ पर जो भी स्क्रू निकाल रहे थे एक एक करके फिर से इंस्टॉल कर लेता हूँ। फैन का कनेक्टर, चैनल पे नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन प्रेस कर देना। इसी तरह के आपको लेटेस्ट वीडियो मिलते रहेंगे। और अभी ये ऑन करके देख लेते हैं डिस्प्ले आ रहा है कि नहीं। और डीसी कनेक्टर लगाया, पावर ऑन कर लेता हूँ। ठीक है, यहाँ पे अभी लाइट आ रही है और एक इस साइड भी लाइट आएगी, दोनों लाइट आ रही है और ये डिस्प्ले आ गया है। ठीक है, चैनल को जरूर लाइक कर देना। और इसमें अभी हार्ड डिस्क नहीं लगा हुआ है, इसलिए सही रहेगा। सीमोस बैटरी का होता है, वैसे आने पे खाली इंटर दबा देना, कंप्यूटर फिर से लैपटॉप फिर से रिस्टार्ट हो जाएगा। देखो रिस्टार्ट हो गया। ठीक है, तो अभी हमें ये लैपटॉप को पूरा भी जितने भी कंपोनेंट है सब लगा के एक बार फिर से बंद कर देना। इससे सारे कनेक्टर सब मैं लगा चुका हूँ अभी, जैसे जो मैंने निकाला था, हार्ड डिस्क, बैटरी और जो भी साउंड वगैरह का निकाल लिया था मैंने, स्पीकर सब लगा दिया हूँ। लैपटॉप को बंद कर दिया हूँ और एक बार अभी पूरा पैक करके ऑन करके देख लेते हैं। और ये डिस्प्ले आ गया। थैंक यू फॉर वॉचिंग।